आज सुबह उठते ही मैंने पिया मिल्क कॉफ़ी बट मेरा मन कर रहा था कि मैं कुछ आइस सा पीऊँ लाइक आइस्ड अमेरिकानो माय फेवरेट थिंग टू ड्रिंक। तो मैं निकल गई अपनी अपार्टमेंट से फ्रिज शॉपिंग करने क्योंकि दिल्ली में बहुत गर्मी आ गया है एंड आई डू नीड अ फ्रिज। सबसे पहले मैं गई क्रोमा, वहाँ मेरे को कुछ खास पसंद नहीं आया। उसके बाद मैं गई नेक्स्ट स्टोर में और वहाँ मैंने देखा ये प्रिटी सा फ्रिज, ये मेरे को बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। बट मैंने ना और भी बहुत सारा फ्रिज देखा एंड दिस टाइम मेरा पापा मेरे को फ्रिज गिफ्ट कर रहे बिकॉज वाई नॉट। आई आस्क्ड हिम क्योंकि ना खुद का खर्चा उठाते उठाते मैं थक गई हूँ, तो मैंने पापा को कहा कि आप मेरे को फ्रिज खरीद के दोगे क्या, एंड ही सेड ऑफ कोर्स व्हाई नॉट। तो मैंने चांस पे डांस करके थोड़ा सा बजट का बाहर में ले लिया है एंड आई एम वेरी एक्साइटेड क्योंकि ना मेरा फ्रिज कल डिलीवर्ड होगा एंड आई कैन नॉट वेट फॉर टुमारो। तो मैंने ना ये कप में जो आइस आता है मैंने ये ले लिया था। ये मेरे को 30 रुपीज का पड़ा, आई थिंक 30 या 40 या 60 कुछ तो था। तो मैंने ना घर आते ही मैंने आइस्ड कॉफी बनाया एंड दिस टेस्टेड सो गुड, कसम से एकदम सुकून लेट्स से, क्योंकि आई वांटेड टू drink iced coffee for a very long time and I am very happy. I'll see you all tomorrow.